हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो F23 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड प्राप्त नहीं होता, किसी भी चीज़ का आपको साउंड शो नहीं करता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करिएगा, सेटिंग्स में जाइएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाइएगा। तो यहाँ पे आपको साउंड मोड का ऑप्शन दिया जाता है गाइस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होगा तो यहाँ पे आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आप यहाँ से मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप बढ़ा दीजिएगा, इंक्रीज कर दीजिएगा। एंड आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं, नोटिफिकेशन साउंड सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन साउंड सेट नहीं होगा तो यहाँ से आप सेट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आपको वाइब्रेट ऑन रिंग का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो इस स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।